जी, तो दोस्तों आज का इफेक्टनर के लर्निंग वीडियो ट्यूटोरियल में हम इंग्लिश के वर्ड सिविलियन के मीनिंग को समझेंगे। वर्ड सिविलियन को यूज़ करते हुए इंग्लिश में 3 सेंटेंसेस बनाएंगे और उन 3 सेंटेंसेस की ट्रांसलेशन को समझेंगे। ट्यूटोरियल जरा गौर से देखिएगा क्योंकि आखिर में है एक छोटी सी एक्सरसाइज। तो शुरू करते हैं जी अपना आज का इफेक्टनर का लर्निंग वीडियो ट्यूटोरियल। दोस्तों इंग्लिश का वर्ड सिविलियन वर्ड सिविल से निकला है। सिविल का मतलब होता है नागरिकी, शहरी, शहरियों से रिलेटेड कोई भी चीज़ हो तो उसे सिविल कहते हैं। और सिविलियन असैनिक को कहेंगे, शहरी को कहेंगे। जो कि आर्मी में ना हो उसको हम सिविलियन कह सकते हैं। जो कि फोर्सेस में ना हो, पुलिस में ना हो, वो फिर सिविलियन होगा। जैसे मैं कह सकता हूँ कि आई एम आ सिविलियन, मैं एक सिविलियन हूँ, मैं एक असैनिक हूँ। आई एम आ सिविलियन। इसी तरह हम कह सकते हैं कि मैनी civilians were injured during the clashes। शायद कुछ लोग जो है प्रोटेस्ट कर रहे हों और पुलिस उनको रोकने की कोशिश कर रही हो, लेकिन उसी कोशिश में बहुत से जो शहरी हैं वो भी घायल हो गए, वो ज़ख्मी हो गए। तो उस वक्त भी हम कह सकते हैं कि बहुत से सिविलियंस जो हैं वो घायल हुए क्लैशेस में, ज़ख्मी हुए क्लैशेस में। मैनी सिविलियंस वर इंजर्ड ड्यूरिंग द क्लैशेस। इसी तरह हम कह सकते हैं कि ही वॉज इन सिविलियन क्लोथ्स। शायद कोई आर्मी का बंदा हो, पुलिस का बंदा हो, तो और उसको हम ना पहचान सकें तो आप कहते हैं यार तुमने उसको पहचाना क्यों नहीं। तो मैं कहूँगा यार ही वॉज इन सिविलियन क्लोथ्स, कि वो आम कपड़ों में था, सफ़ेद कपड़ों में था। ही वॉज इन सिविलियन क्लोथ्स। दोस्तों उम्मीद है कि आपको इंग्लिश के वर्ड सिविलियन का मीनिंग समझ आ गया होगा। टाइम हुआ है एक्सरसाइज का। तो एक्सरसाइज के तौर पे आपने इंग्लिश के वर्ड सिविलियन को यूज़ करते हुए इंग्लिश में एक छोटा सा सेंटेंस बनाना है और उसे नीचे दे के कॉमेंट्स बॉक्स में पोस्ट कर देना है। हम में से कोई पॉइंट आउट कर देगा अगर सेंटेंस में कोई गलती हुई। वीडियो पसंद आई है तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें, वीडियो को शेयर करें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल की सपोर्ट के लिए और नई नई नोटिफिकेशंस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। मिलेंगे एक और नए वीडियो ट्यूटोरियल में। Until then, take care, keep learning, keep enjoying. Good day.